नमस्कार दोस्तों, आज हमारे पास पोको का फ़ोन आया है जिसमें आप देख सकते हैं चार्जिंग प्रॉब्लम बता रहा है। देखिए, और इसके बाद गोल हो जाता है, अपने आप चला गया दोस्तों। चलिए देखते हैं क्या हुआ है। देखिए दोस्तों, सक्सेस रहा मेरा कमेंट, ये चार्जिंग बताने लगा। देखिए जम्पर मारा हूँ कनेक्टर पे।